क्या आपने कभी सोचा है कि गिरगिट इतनी जल्दी अपना रंग कैसे बदल सकता है? ये सिर्फ छलावरण के लिए नहीं है। वास्तव में गिरगिट कई कारणों से रंग बदलते हैं, मूड, तापमान नियंत्रण और यहाँ तक कि अन्य गिरगिटों के साथ संवाद करने के लिए भी। लेकिन यहाँ एक और भी आश्चर्यजनक बात है, जबकि उनकी रंग बदलने की क्षमताएं चौंका देने वाली हैं, उनकी आंखें भी उतनी ही प्रभावशाली हैं। क्या आप जानते हैं कि गिरगिट अपनी आंखों को स्वतंत्र रूप से हिला सकता है? इसका मतलब है कि वह एक ही समय में 2 दिशाओं में देख सकता है। उसे अपने चारों ओर की हर चीज का पूरा दृश्य मिल जाता है, जबकि वह बिल्कुल स्थिर रहता है। क्या आप जानना चाहते हैं कि वे ऐसा क्यों करते हैं? हमारे साथ बने रहें, क्योंकि हम गिरगिट के अंतिम जीवित रहने के ट्रिक का खुलासा करेंगे।